तो किसान भाइयों आज आपकी डिमांड पे एक डंपर की वीडियो लाए है। काफ़ी भारी भरकम डंपर है। 17-18 कुंटल बोझ बताया भाई ने। ये गांव छुर में है डंपर, तहसील सरदना। भाइयों जिस किसान भाई को पता होगा तो वो आ जाना। यहाँ पे एक नया मकान बना हुआ है। डंपर यू चालू है, चालू डंपर है। तेल भी ऊपर चालू है। ये देखो भाइयों, चालू डंपर है। कुतिया बिहारी दिखे है। हाँ भाइयों, चालू डंपर है। क्या डिमांड मांग रहे हैं भाई इसकी आप? भाई 75,000 रुपये। 75,000 रुपये। नवा कितने में आ जा? नवा तो मुझे लगा 2 लाख रुपये का आता होगा तो। भाइयों नया डंपर 2 लाख रुपये का आता है। 9 इंची तो ये है इसका मैन। हाँ भाइयों ये देखो भारी भरकम डंपर है। 9 इंची तो भाई ने बताया इसका हिच है। 9 इंची का जो है हिच वाला गाटर है। बस ये थोड़ा सा ये है, बाकी फरस ये देखो जी नीचे से फरस मजबूत है, जैक है। भाइयों बिल्कुल ओके डंपर है। थोड़ा सा बस यहाँ पे गलावट हुई हुई है, वैसे और कुछ नहीं। ये तो टुक्की लग जाए इतने पे तो। हल्का मोटा मेंटेनेंस है बस। भाई नंबर और बोल दे अपना। 9149 5149 53 50 30। आ जाओ। 53 50 30। ठीक ठीक, नमस्कार।